आज हम सब 21वीं सदी में जी रहे हैं और साइंस ने आज बहुत ज्यादा तरक्की कर ली है और आज साइंस ये बात प्रूफ करने में सफल हो गया है कि चींटियां बात करती है और अपने लिए खाना इकट्ठा करती है, यहाँ तक कि एक दूसरे की मदद करती है। लेकिन जिस बात को आज साइंस ने प्रूफ किया है उसके बारे में अल्लाह ताला 1400 साल पहले कुरान में कुछ इस तरह फरमा दिया है। यहाँ तक कि जब चींटियों के मैदान में पहुँचे तो एक चींटी ने कहा कि चींटियों अपने अपने बिलों में दाखिल हो जाओ, ऐसा न हो कि सुलेमान और उसके लश्कर तुमको कुचल डाले और उनको खबर भी ना हो। तो वो उसकी बात से हंस पड़े